नमस्कार दोस्तों, आज हम स्ट्रेंजर का 3000 वाट मशीन और आहूजा का 500 वाट का इसका हम ये स्ट्रेंजर का 3000 वाट का मशीन और ये 500 का हम साउंड टेस्ट करेंगे और देखेंगे इसका साउंड कैसे आएगा। इसका बैक साइड देखते हैं। ये वॉल्यूम हम रख दिया है इसका टाइम पर। इसका बैक साइड देखते हैं। ये स्टूडियो मास्टर का क्रॉसओवर है। ये देखिए, एक चैनल पर एक और दूसरी चैनल पर इसका इनपुट, और ये इनपुट दिया है और ये देख सकते हैं स्ट्रेंजर 3000 में। दो फैन है। अब लाइन देंगे। ये देखिए, लेन आ गया। अब इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद ये जलेगा, चेक चलेगा, फिर बंद हो जाएगा। देखिए, बंद हो गया। ये चला। यहाँ पर दो बेस चलेगा 800 वाट का स्टूडियो मास्टर, और यहाँ पर आहूजा का 400 वाट चलेगा। ये वाला, ये आप देख सकते हैं स्टूडियो मास्टर का 800 वाट, और ये है एक दो चलेगा, और ये दो टॉप चलेगा। अभी हम गाना प्ले करेंगे और बजाएंगे। यहाँ पर हम एक मोबाइल का यूज किया है।